अब बस 4 पीस बचा है, ठीक हो गया। 2 पीस महाराज के हाथ में है, टोटल 6 पीस बचा है। इतना खा चुके हैं, बहुत रात भी हो जा रहा है। पैसा नहीं दूंगा। अब मैं निकलने जा रहा हूँ। महाराज का नया जूता अब मैं पैसा नहीं दूंगा। महाराज का नया जूता 1500 का लिए हैं, ऑनलाइन में 1200 दिखाता है। ठगा गए 200 300 पूरी तरीके से तब 500 जीतना चाहते हैं। पैसा ना हो कि 500 भी ठगा जाए। रिकवर करना चाहते हैं। ठीक है, मुंह नहीं रुकना चाहिए महाराज।